जी व्यूअर्स, गुड मॉर्निंग। सेकंड स्नो ऑफ द सीजन। आज मेरा बाहर निकलने का कोई इरादा नहीं था। मुझे पता भी नहीं था कि आज स्नो गिरनी है। मैं अपना बड़े सुकून से बैठा हुआ काम कर रहा था, लेकिन देखा तो इस वक्त 10 बज रहे हैं। 9 बजे करीब आहिस्ता आहिस्ता फ्लोरीज गिरनी शुरू हुई और अब इस वक्त जो है फुल फ्लैश तो नहीं कह सकते, लेकिन काफ़ी हद तक इंटेंसिटी बढ़ गई है। ज़मीन के ऊपर ग्राउंड पे भी बर्फ़ नज़र आनी शुरू हो गई है। तो काफ़ी सब्सक्राइबर्स ने कहा था जब अच्छी तरह स्नो गिरे तो दिखाइएगा। तो हमने कहा चले भाई, ये तो हमारी जवाब है। ऊपर से क्वेश्चंस, कमेंट्स, ईमेल्स इतनी ज़्यादा आई हुई है कि मुझे समझ नहीं आता हाउ टू मैनेज इट। अब मैं उसमें से पिक एंड चूज करूंगा आइंदा से कि जो बहुत ही एक सिंपल कमेंट होगा तो उसका तो जवाब वहीं के वहीं दे दिया करूंगा, लेकिन अगर कोई क्वेश्चन वाला होगा तो आई माइट मेक ए वीडियो ऑन इट। लेकिन अभी तो मैं खैर चूंकि स्नो गिर रही है, हो सकता है कि फ्लो में मैं सब बनाता चला जाऊं। कुछ रास्ते में बनाऊंगा, कुछ कहीं कॉफ़ी पीने के लिए जाएंगे, कोई अच्छा व्यू होगा तो वहां से मैं उसका बनाऊंगा। पर नहीं, चलें मिलते हैं एक ब्रेक के बाद, देखते हैं आज का दिन कैसे चलता है। जी व्यूअर्स, तो आप देख सकते हैं थोड़ी देर में जब बात कर रहा था इस दौरान में क्या नाम है, मैंने इसको अपनी तरफ रखा हुआ था। तो अभी मैंने जबकि पूरी गाड़ी साफ की थी। चलें रिवर्स मारते हैं और फिर चलते हैं। अभी मैंने सारी बर्फ साफ की थी और इसको खुरुच के, क्योंकि रात को होता क्या, अगर जरा से भी पानी होगा तो वो फ्रीज कर जाएगा विंडशील्ड के ऊपर। तो मैंने अच्छी तरह खुरचा था। बर्फ की कोई स्पीड एज सच नहीं है, लेकिन अब ये जमा होनी शुरू हुई है। मुझे कोई पता नहीं कि कितनी आज कितने इंच पड़नी है या कितने सेंटीमीटर्स पड़नी है। तो लेट्स सी। तो मैं इसको जल्दी रैप अप करूंगा क्योंकि कमेंट्स इतने ज्यादा आ चुके हैं कि मैंने जवाब भी नहीं दिया, वरना मैं तो कुछ तो रात में आए थे, कुछ 2 वीडियोस कल थी मुझे लोड करनी थी, तो उस चक्कर में भी मैं नहीं कर पाया। कुछ अपना रियल एस्टेट का भी सुबह से बैठा हुआ काम कर रहा था, तो जवाब नहीं दे पाया। तो मैंने कहा चले इसकी स्नो भी हो रही है तो एक वीडियो भी बना दी जाए। अभी ग्राउंड पे ऐसा सच नहीं है, अभी भी मैं इसको फ्लोरीज और स्नो के बीच की एक फॉर्म कहूंगा। स्नो वो होती है जब वो मोटे मोटे गालों की तरह से जो है, जिसा रुई के वो होते हैं, वो जब गिरते हैं तो स्नो होती है। अच्छा, इससे पहले जो फर्स्ट स्नो हुई थी वो स्लशी स्टाइल थी। स्लशी स्टाइल मीन्स उसके अंदर पानी की आमेज़ ज्यादा थी। टेम्परेचर जो था मेरा ख्याल है इस वक्त क्या -3 है इस वक्त, हाँ उस वक्त +3 था। तो +3 जब होगा तो वो स्लशी स्टाइल होगी, और उसके बाद अगर वेदर प्लंज कर जाए तो वो बड़ा ही डेंजरस होता है। पीछे का भी विंडो साफ कर ली जाए। वाह, हालांकि अभी मैंने साफ किया था, लेकिन मुझे लग रहा है कि ये बढ़ेगी आज। आई डोंट नो, स्टाइल जो बता रहा है। तो आज जो है वो बिल्कुल पाउडर फॉर्म में है। पाउडर इस तरह के, जिस तरह के आप किस तरह लेंगे, जो पतली वाली चीनी होती है, जो बहुत ही, एक तो होती है ना मोटे दाने वाली, एक होती है बिल्कुल पतले दाने वाली, या रेत की तरह से आप कह लें इसको, बारीक रेत। तो आज तो इससे पहले जो पिछले साल की वीडियोस थी मेरी स्नो की, उसमें मैं काफी जिक्र मैंने किया, और अभी फिर दोबारा बताता हूँ कि रेड इंडियंस के अंदर जो यहाँ के नेटिव इंडियंस थे, या जो नेटिव पुराने फर्स्ट नेशन अमेरिका में और कनाडा में और साउथ अमेरिका में जो थे, उनके पास बर्फ की 100 से ज्यादा इकसाम है। सो यू कैन इमेजिन
जिनका ये मुल्क है साउथ में, ये जो नॉर्थ में अलास्का में सस्कैचुअन है, ये ऊपर के इलाके हैं, ये थंडर बे, ये जो भी कह लें, और आधा तो यूएसए में भी, आधे हिस्से में शिकागो तक, और उससे थोड़ा सा नीचे मिजूरी तक भी बर्फ पड़ती ही है। तो लेकिन आज जो है वो पाउडर फॉर्म में है। दैट्स व्हाट आई वाज, बात को मैं इसको शॉर्ट करता हूँ। तो चलें, मैं क्या नाम है, मेरा इरादा, क्योंकि अब नजर नहीं आएगा, क्योंकि मेरा इरादा था कि वहां पर एक नई बेकरी बनी है डेनिश बेकरी के नाम से, उनके क्रोसॉन्ट्स वगैरह बड़े अच्छे होते हैं, कॉफी बड़ी अच्छी होती है। तो मैं नहीं समझता कि कोई व्यू मिलेगा यहाँ से, मुझे डाउनटाउन के सामने की कोई बिल्डिंगें नजर नहीं आ रही हैं। तो आई डोंट नो, वी हैव टू डू सम, I have to do some comments and question and answer. There are lots of questions, lots of answer, or lots of comments. इसको अब मुझे साफ करने के लिए डिफॉगर को चला लिया जाए। मुझे लगता है बातों बातों में जी व्यूअर्स, तो इंटेंसिटी तो है थोड़ी देर के लिए। अगर वाइपर ना चले तो आप देख सकते हैं कैसे जो है ना एकदम ही कहने में जमा हो जाती है बर्फ। तो ग्राउंड सारी सफेद हो चुकी है, तो उससे अंदाजा लगा सकते हैं कि बारीक पाउडर गिर रहा है, जिस तरह मैंने पहले कहा था। जी व्यूअर्स, तो आप देख सकते हैं आहिस्ता आहिस्ता जो है बर्फ बढ़ रही है। वाह, ऊपर से ये जरा खुला इलाका है तो हवा का प्रेशर भी बहुत ज्यादा है। जी एक बात और मैं बताऊं, अब ये नीचे आप देखें थोड़ी थोड़ी स्लश बननी शुरू हो गई है। स्लश से मुराद ये है कि क्या कहूँ मैं इसको उर्दू में, क्या लफ्ज़ कहेंगे, वो गोला गंडे वाली जो क्या नाम है, जब वो गोला गंडा वाला जो बनाता है तो वो जो बर्फ को रगड़ता है उसके ऊपर, तो वो एक पाउडर नुमा, तो उसको स्लश कहते हैं। अब रोड के ऊपर ग्रिप आहिस्ता आहिस्ता जो है ना कम होनी शुरू हो जाएगी, तो इसके अंदर एहतियात रखने की ज़रूरत होती है। और इसी में चूँकि -3 टेम्परेचर है, इसके ऊपर यहाँ पर आपका यकीनन नमक पड़ा होगा, जो मैं देख रहा हूँ, क्योंकि जम नहीं रही है, यहाँ रुक नहीं रही है। रात में किसी को यहाँ ये नमक फेंक के गए होंगे, आई डोंट नो, आई हैवंट सीन। लेकिन आवाज़ कम कर लेता हूँ। अगर आपके टायर अच्छे नहीं है, एक व्यूअर का था कि भाई वो विंटर में फिर टायरों का क्या हिसाब होता है, चेन लगती है कि नहीं लगती, तो ऐसा चेन वाली कहानी मैंने टोरंटो GTA वगैरह में तो कहीं नहीं देखी। मे बी इन द नॉर्थ वगैरह जहाँ पर प्रॉपर सड़कें नहीं होती और कंट्री साइड की जो कंट्री रोड्स होती हैं, तो वहाँ हो सकता है कि चेन का तस्वर हो। यहाँ ऐसा सच नहीं है, लेकिन स्नो टायर्स यस। और उस पिछली वीडियो में किसी में एक आदमी मैंने शायद जिक्र किया है। अब ये देखें, यहाँ पर इस पार्किंग लॉट में पूरे में नमक फेंका जा चुका है, नजर नहीं आपको आ रहा, और इसलिए आपको यहाँ पर जरा सी भी बर्फ जमी हुई नजर नहीं आ रही है। अच्छा, स्नो टायर जो है ना, पिछले साल तक तो 450-500 तक के मिलते थे, इस दफा बहुत ही महंगे थे। मुझे इस गाड़ी के लिए जो स्नो टायर 4 ब्रांड नेम्स थे, उसमें से ब्रिजस्टोन का 825 या 839, तो 21 तारीख को, और उसके ऊपर लंबी लाइनें होती हैं। मुझे जो अपॉइंटमेंट मिली है इंस्टॉलेशन की कास्को से 21 नवंबर की, 21 नवंबर को 1 बजे ले जाके मुझे कास्को के गराज में इसके टायर चेंज होंगे। और जो दूसरे टायर होते हैं वो रख लिए जाते हैं,
अब आप देख रहे हैं ये जो सफ़ेद सफ़ेद नज़र आ रहा है, या शायद आपको इन दो तीन गाड़ियों के बीच में राइट साइड पे, तो ये जो है ये वो नहीं है, आई मीन स्नो नहीं है, बल्कि नमक पड़ा हुआ है। उसकी वजह से देखें ये सब पानी पानी बन चुका है फ्रंट के ऊपर, अगर आपको शायद नज़र आ रहा हो तो ये पानी बन चुका है। तो एक व्यूअर का था कि टायर कौन से होते हैं, तो टायर जो है यकीनन इसके लिए स्नो टायर चाहिए होते हैं। अब इस वक्त जो स्नो है, अगर आपके टायरों में जान नहीं है तो आपकी गाड़ी जो है ना, अगर जरा सी भी टर्निंग के ऊपर आपने अच्छी एहतियात ना बरती और एकदम आपने क्विक टर्न बनाया है, तो आपकी गाड़ी जो आपके हाथ से निकल जाएगी। तो एक तो ये बात हो गई। चलें, मुझे यहाँ से, ये कैनेडियन होलसेल है, होलसेल क्लब के नाम से, ये 2 या 3 है पूरे मैंने जो देखे। एक रॉजर स्ट्रीट, ब्लैक क्रीक और वेस्टर्न रोड के ऊपर है। चले मैं दिखा देता हूँ आपको, फिर मैं गाड़ी पार्क करूंगा। ये है होलसेल क्लब सनस्पन का, और अब ये आम पब्लिक के लिए भी है। wholesale-club.ca, यहाँ से रेस्टोरेंट सप्लाईज मिलती हैं बेसिकली मोस्टली, और आम पब्लिक भी आ सकती है यहाँ पर। ये देखें राइट साइड पे बड़े बड़े नमक के अंबार लग गए हैं, और इसका बेस्ट नमक का ये होता है जब सीजन खत्म हो रहा हो। तो अब सब इस वक्त नमक जो है ना बहुत महंगा होगा, तो हम लोग मोस्टली, मेरे पास इत्तेफाक से इस वक्त नमक के बैग जो है ना गैराज में भरे पड़े हैं। नॉट टू मैनी बट गुड टू स्टार्ट विद। लेकिन अभी जो है प्राइस कुछ और होगी, क्योंकि अभी बर्फ पड़नी शुरू हुई है, तो ये लोग जो है ना, वही जिस तरह जहां होता है, हमारे यहाँ इसको ज़ख़ीरा अंदोज़ी कहते हैं, यहाँ पर इसको बिजनेस कहते हैं। तो डेफिनेटली इसकी प्राइस जो है $1, $1.5, $2 ऊपर ही होगा। और ये कौन है, चले ये कमेंट का भी जवाब दे ही दूं। तो नमक जो है सबसे आइडियल जो होता है जब सीजन खत्म हो रहा हो, तो आप जो है ना लेके अपने उसमें डाल लें। आसिफ खान अराई साहब ने कहा है कि PIA पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन इज बेस्ट एयरलाइन। दैट्स द बिगेस्ट डिलेमा। हम लोग जो, अल्लाह माफ करे, मुझे कहना नहीं चाहिए, उन मुल्कों में रहते हैं, या प्यार है आपको अपनी चीज से। मैंने कहा ना कि माँ को अपने बच्चे से बड़ा प्यार होता है। आई लव योर लव फॉर PIA। आप बाहर निकलें, जब आपको एक्सपोजर मिलेगा, आप जब दुनिया की दूसरी एयरलाइन से मुकाबला करेंगे, तो तब आपको पता लगेगा तो कि एयरलाइंस क्या होती हैं। बट स्टिल आई रिस्पेक्ट योर opinion that it is the best airline. If you think that, I won't agree, but I won't put a negative comment on it, and I respect your opinion. तो चलें व्यूअर, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। मैं जाके जरा, मैं यहाँ आया था वो सीड्स लेने के लिए, बर्ड सीड्स जो होती हैं 18 या 20 kg का $15 में मिलता है। और सबसे सवाब का काम जो है, आज के दिनों में आप जो है ना अपने बर्ड सीड्स के अंदर वो डाल के रखें, ये सबसे ज्यादा सवाब का काम होता है। क्यों कि चिड़ियों के लिए इस वक्त दाना इकट्ठा करना, ढूंढना इधर उधर से, क्यों सब जगह बर्फ पड़नी शुरू हो जाएगी। तो क्या नाम है, इसलिए ना मैंने कहा कि जाके मेरा वो बर्ड फीडर जो है खाली पड़ा हुआ है। और इस सीजन के अंदर इंतहाई खूबसूरत किस्म की नॉर्थ से, जो बिल्कुल नॉर्थ है, ऊपर का इलाका है, टंड्रा का इलाका कह लें, पता नहीं टंड्रा इस इलाके को कहेंगे कि नहीं कहेंगे, नॉर्थ बे से भी ऊपर, जहां हर वक्त बर्फ ही बर्फ रहती है, तो वहां की चिड़ियां भी आ जाती है, क्योंकि इस इलाके में तो माइल्ड होता है वहां की बनिस्बत टेम्परेचर। एक बर्ड है ब्लैक आई जिंको करके, बड़ी खूबसूरत होती है, जिसकी बैली नीचे से ब्लैक होती है, ऊपर ग्रे कलर होता है, और इस तरह की बहुत सारी चिड़ियां आती हैं। तो चले भैया, मैं यहाँ से जाके सीड्स उठा लूं, तो फिर आके चिड़ियों का दाना, बर्ड सीड्स। तो एनी हाउ, चले मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। तो ये देखें, रोड के ऊपर बर्फ में ये आलम होता है फ्लोर का। ये सारे जो निशान है ये इसके हैं,
क्या नाम है, नमक, जो बाहर नमक पड़ा हुआ है उसकी वजह से ये फ्लोरों का हाल होता है विंटर के अंदर। तो चले, मैं ये होलसेल क्लब है, इसकी बना चुका हूँ मैं वीडियो। अरे यार मैंने ट्रॉली नहीं उठाई ना, अब कंधे पे लेना पड़ेगा। ट्रॉली भी इनकी बाहर होती है, उसमें लूनी डालो। देखें यहाँ रेस्टोरेंट सप्लाईज होती है सारी। ये देखें ये पैन वगैरह सैंडविच टेबल के लिए जो, ये देखें ये एक है वाइल्ड बर्ड सीड का, एक ही बैग रह गया है 1469। और ये कितने केजी का? 18 केजी का। नॉट बैड, नॉट बैड। ये व्यूअर्स, तो आप ये देखें, ये तकरीबन 2 इंच की बर्फबारी हो चुकी है यहाँ पर, और ये एक्यूमुलेशन भी शुरू हो गई है, और ये बिल्कुल पाउडर फॉर्म में गिर रही है। पाउडर फॉर्म में जिसे कहते हैं ना, ये देखिए बिल्कुल पाउडर फॉर्म में। अब कहने को ये स्नो बिल्कुल नज़र नहीं आ रही। ये देखें मेरा जो बर्ड फीडर है ये खाली पड़ा हुआ है, तो मैं इसकी सीड्स ले आया हूँ, तो इसको भर दिया जाएगा। लेकिन कोई सर्दी नहीं है। किसी किस्म की सर्दी नहीं है, कोई ठंडक नहीं है। आई मीन फिर भी -4 टेम्परेचर है, लेकिन जब बर्फ़ पड़ रही होती है और हवा ना चल रही हो तो हवा में इतनी ज़्यादा वो नहीं होती है, ठंडक नहीं होती है। लेकिन इसकी इंटेंसिटी जो है ना बढ़ती चली जा रही है। तो दिस इज़ व्हाट इट इज़, दिस इज़ द सेकंड स्नो। मैं काफ़ी लंबी चौड़ी वीडियोस बना चुका हूँ, अगर इसको या तो शुरू में डाल दूँगा या आखिर में डाल दूँगा। तो क्या नाम है, दिस इज़ द सेकंड स्नो ऑफ जी व्यूअर्स। तो आप देख सकते हैं, अब ये पौधों के ऊपर, पौधे अच्छे लग रहे हैं, पौधों के ऊपर जमा होनी शुरू हो गई है। ये आइस सॉल्ट के बैग हैं, ये पिछले सीज़न के अभी तक पड़े हुए हैं। क्या नाम है, ये अब फ्रंट पे जाने शुरू हो जाएंगे। पीछे मैंने कमरे में काफ़ी भरे हुए हैं जो पिछले सीज़न के बच गए थे। तो चलें व्यूअर, यहाँ का लाइफस्टाइल देख लें आप। ये है, ये दरख्त देखें क्या खूबसूरत लग रहा है यार। इसको करीब लेके आए। चलें व्यूअर, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। जी व्यूअर्स, अब देखें हवा चलनी शुरू हो गई है। हवा चल चल के जो है ना, अब सारा जो ये देखें ये कैसे हो गया, ये हवा चल रही है। ये जो है ना, ये अब ग्राउंड्स पे जो होता है, जो शायद की ग्राउंड्स होती हैं, वो सारी जो हवा बर्फ़ है गिर गिर के इस पे आ जाती है, रोड के ऊपर आ जाती है। अब कितने इंच पड़ेगी आज ये, आई हैव नो क्लू एट ऑल। मैं वीडियोस बैठा हुआ लोड कर रहा था, तो टी शर्ट में ही बैठा हुआ था मैं। ओह मैन, इट्स कोल्ड, इट्स कोल्ड, इट्स कोल्ड। तो मैंने कहा, मुझसे रहा नहीं गया, क्योंकि हवा चल चल के जो है ना, ये बराबर वाले गैराज की छत से खूब तेज़ी से जो बर्फ़ है ना
नीचे की तरफ गिरती है। अब इस तरह जिस तरह हम नारा ड्राइव अभी साफ़ है, रात शायद किसी ने नमक डाला था इसके ऊपर ड्राइवे पे, तो उसकी वजह से इतना भी जमी नहीं है। प्लस गाड़ियाँ यहाँ खड़ी थी, अब गाड़ियाँ सारी यहाँ रोड के ऊपर खड़ी कर दी हैं। पर इट्स नाइस व्यू ऑनेस्टली स्पीकिंग, इफ़ आई से दैट, अच्छा लग रहा है। और अब मैं अभी बेगम साथ नाश्ता ला के मैं कर चुका हूँ, लेकिन इसको देख के अब पकोड़े खाने को दिल कर रहा है। तो वाइफ से अभी मैं कहूँगा कि भगवान ज़रा अच्छे से पकोड़े तो बनाओ, और बहुत सारे प्याज डाल के। आई लव पकौड़ाज विद लॉट्स ऑफ प्याज इन इट। अच्छा याद दिलाया आप। तो ये है व्यूअर, लुक्स नाइस, रियली नाइस। थोड़ी सी ठंडक है, थोड़ी सी चिल है, लेकिन बियरेबल है 2-3 मिनट के लिए। ज़्यादा देर खड़ा होने का मतलब है अपने आप को बीमार करना। चलें व्यूअर, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद।